मेरा पास रिटर्न था, इसमें खोलता हूँ, देखते हैं आपकी चारों तरफ से पैक है और मैं जस्ट लेके आ रहा हूँ और ये चारों तरफ से पैक है। इसको खोलते हैं, फिर देखते हैं। और ये मेरा पार्सल है जो कि हेडफोन था, ब्लूटूथ था, मैंने ऑर्डर किया था और जो ऑर्डर में आया था वो काम। तो भाई चलते हैं, मैंने पार्सल ले लिया है जो कि मेरा पार्सल रिटर्न में था और इसको मैं खोलता हूँ। ये देख सकते हैं आपकी चारों तरफ से सील पैक है और अभी मैं जस्ट लेके आ रहा हूँ और ये चारों तरफ से पैक है। इसको खोलते हैं, फिर देखते हैं। और ये मेरा पार्सल है जो कि हेडफोन था, ब्लूटूथ था, मैंने ऑर्डर किया था और जो ऑर्डर में आया था वो ख़राब निकल गया था। सिर्फ एक ही कान का चल रहा था, तो दूसरा कान का चल नहीं रहा था, तो मैंने उसे रिटर्न के लिए डाला था, तो मेरे पास दूसरा आया है और इसको देखते हैं चलता है कि नहीं चलता है। इस बार लग रहा है अच्छे तरीके से सब ढंग का दिए हैं, बैठा उठा के। मुझे लगता है कि बार बढ़िया दिए हैं, खराब होने वाला नहीं है। ये मेरा है बिल्कुल। अभी तो ये खुला नहीं है, क्यों खुला नहीं है? तो लगता है ये डिस्चार्ज है क्या? इस तो बढ़िया है और इसमें रबर वगैरह भी सब लगा दिए हैं। देखते हैं। इसका ये चार्ज मिला है छोटा सा। ये हेडफोन तो मेरे पास आ गया है, बट ये अभी लगता है कि एकदम डिस्चार्ज है और चार्ज नहीं है, इसलिए मैं इसको चार्ज में लेके चल रहा हूँ। इसे चालू करता हूँ, देखूँ चार्ज है कि नहीं है। ये अभी चार्ज नहीं दिखा रहा है, बिल्कुल भी चार्ज नहीं है ये। तो इसको मैं सबसे पहले लेके चल रहा हूँ और चार्ज में लगा दूँगा, तो ये जब चार्ज हो जाएगा तो हो सकता है अच्छे से चले। पैक करते हैं सबको। तो गाइस चलते हैं, इसको चार्ज में लगाते हैं और देखते हैं चार्ज होता है कि नहीं।